वेलकम बैक टू इलेक्ट्रो याला यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बनाएंगे फायर अलार्म सिस्टम, जो कुछ कंपोनेंट के साथ में बनाएंगे, ट्रांजिस्टर वगैरह के साथ में। तो बिना किसी देरी के वीडियो पे चलते हैं। सो गाइस, देख सकते हैं ये फाइनली बन के रेडी है। तो मैंने इस पर कुछ कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया है। BC547 ट्रांजिस्टर और ये IR सेंसर, जो इंफ्रारेड चीज़ को ये कैप्चर करके सिग्नल भेजता है। ये ट्रांजिस्टर इससे काम करके इसमें भेजता है बजर में। जब भी कुछ आग लगेगा आसपास में, कहीं में आग फायर इंसिडेंट होगा, तो ये बजर बज के अलर्ट कर देगा। तो ये देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। मैंने इसमें LED नहीं लगाया, क्योंकि LED लगाने के लिए मेरे पास 220 ओम का रजिस्टर नहीं है। तो मैंने सिंपली इसमें बिना LED का लगा दिया। तो ये भी काम करेगा, ऐसे तो काम बहुत बेटर करता है ये भी। तो चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं। सो इसको अभी पावर देते हैं। चलिए, पावर देने के लिए मैं इसका इस्तेमाल करूँगा। ये DC 5 वोल्ट आउटपुट देता है 2 एम्प का। तो इसको मैं अभी पावर देते हैं, पॉजिटिव में इसमें और ये नेगेटिव में इसमें। तो ये अभी बजर नहीं बज रहा है जब तक इसका सामने कुछ आग नहीं जलेगा। तो मैं लाइटर का इस्तेमाल करता हूँ। तो देखिए, ये देखिए बढ़िया से काम कर रहा है, देख सकते हैं आप।
बहुत ही बढ़िया तरीक़ा से काम कर रहा है। देखिए इसका लाइटर का पावर थोड़ा कम कर देता हूँ मैं, फिर भी कम कर रहा है। देखिए तो यही चीज़ का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो ये आई बटन में दिख रहा होगा, वहाँ जाके आप चेकआउट कर सकते हैं किस तरह से मैंने इसको बनाया था ऑलरेडी दूसरे वीडियो पे, तो आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस ये ही था आज का वीडियो। तो आप इस तरह का प्रोजेक्ट को स्कूल वगैरह में अपने बच्चों के लिए कर सकते हो। बहुत ही यूज़फुल चीज़ है ये।